नमस्ते दोस्तों। तो बहुत से लोगों का ये क्वेश्चन था कि डिवॉर्मिंग डॉग की क्यों करनी चाहिए। देखो, डिवॉर्मिंग के ये पर्पस होता है कि अगर अपन डिवॉर्मिंग अपने डॉग को देते हैं तो इसके पेट में जितनी भी शरीर के अंदर गंदगी रहती है ना, सारी निकल जाती है। और बेस्ट टाइम होता है डिवॉर्मिंग का, जैसे आप सुबह खाली पेट देते हैं ना, तो वो सबसे बेस्ट होता है। अगर जैसे आप सुबह इसको खाली पेट देते हो तो इसकी शाम तक ये जब पोटी करेगा उसके थ्रू इसकी सारी गंदगी निकल जाएगी। ऐसी और मोर इन्फॉर्मेशन वीडियो जानने के लिए लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।